गाइस, क्या हाल है दोस्तों? कैसे हैं आप सब? आज आप लोग के लिए मैं मेरा फेवरेट बर्ड लेके आया हूँ जो कि है मॉन्क पैराकीट। ठीक है, यहाँ पर है एक बहुत ही शानदार पेयर ऑफ मॉन्क पैराकीट। विल स्टार्ट विद दिस वन ओवर हियर। ये है एक बहुत ही ब्यूटीफुल कलर ग्रीन सिनेमन मॉन्क। ठीक है, ये एक फीमेल है, क्लोज टू 3 मंथ्स ओल्ड। ये जिस तरीके से अपना हेड मूवमेंट करती है इतना क्यूट लगता है बर्ड। ठीक है, एंड लेट मी ऑल्सो टेल यू दिस इज अ टॉकिंग स्पीशी बर्ड। ठीक है, आफ्टर like 4 to 5 months of age you can teach the bird how to talk and it will start to mimic human speech. All right, so this is a green cinnamon monk female. All right, ये एक female है and I also have a male over here. बहुत ही अच्छा कलर शेड है ये भी, और डार्कर शेड ऑफ ग्रीन. दिस इज अ ग्रीन मॉन्क मेल. ऑलराइट, अगेन दोनों भी बर्ड सपोर्ट फीड पे है फिलहाल. थोड़ा सा खाना पीना खाना खा भी रहा है खुद से बर्ड, एंड आई एम ऑल्सो गिविंग अ लिटिल बिट ऑफ सपोर्ट फीड टू द बर्ड. राइट, सिंस दिस इज प्रीमियम बर्ड, आई वुड रिक्वेस्ट यू गाइस टू कॉन्टैक्ट मी फॉर द रेट्स. ठीक है, बहुत ही क्यूट बर्ड है और बहुत अच्छा अटैच होता है अपने ओनर से. ओनर से इसका बॉन्डिंग बहुत अच्छा होता है, बहुत पॉजिटिव होता है ओनर के लेके. एंड लाइक आई सेड, इट्स अ टॉकिंग स्पीशी बर्ड. ठीक है, बहुत यूनिक बर्ड है. एंड यू कैन रीच आउट टू मी ऑन 8433773858 फॉर मोर डिटेल्स रिगार्डिंग दिस बर्ड. माय नेम इज अर्शद शेख. आई एम situated in Mumbai. I hope you guys are doing all right. I'll see you very soon in my next video. Bye bye.